मार्च महीने में ही एक बार फिर से दिसंबर की सर्दी का एहसास हो रहा है। सुबह सवेरे आसमान में छाए काले बादलों को देखकर लोगों ने एक बार फिर से गर्म कपड़ों को निकाल लिया है। वहीं मौसम विभाग की माने तो अगले 2-3 दिन तक निचले इलाकों में बारिश और ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फ के फहारे गिर सकते हैं। गौरतलब है कि राज्य के मैदानी इलाकों से लेकर ऊंचाई वाले कुछ एक स्थानों में बारिश हो सकती है। इसके साथ साथ ऊंची चोटियों पर भी बर्फ गिर सकती है। पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता के चलते राज्य में मौसम का मिजाज बिगड़ गया है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस का प्रभाव नजर भी आने लग गया है। हमीरपुर में आज सुबह से ही बादल छाए रहे और रुक रुक कर बारिश होती रही। बादल छाने से यहाँ ठंड का प्रकोप भी बढ़ गया है। पिछले कुछ दिनों से धूप खिलने से लोगों को ठंड से राहत मिली थी, लेकिन बादल छाए रहने से फिर से हमीरपुर और प्रदेश के कई इलाकों में ठंड ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। मौसम विभाग के केंद्रीय निदेशक मनमोहन सिंह के मुताबिक राज्य में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस सक्रिय होने से राज्य में मौसम खराब हुआ है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के प्रभाव के चलते राज्य में कुछ स्थानों पर बारिश होगी। बारिश मैदानी इलाकों से लेकर ऊंचाई वाले इलाकों तक होगी। साथ ही कुछ स्थानों पर भारी बारिश भी हो सकती है। उन्होंने बताया कि कई जगह गरज कर ओले भी गिर सकते हैं। इसके साथ साथ ऊंची चोटियों पर बर्फबारी होगी। उन्होंने बताया कि अगले कुछ दिनों तक मौसम प्रदेश में खराब रहेगा।